ना तेरे फ़र्क पड़ने वाला ना मेरे फ़र्क पड़ने वाला कि जीत हार के हमें जिस चीज़ से मतलब है वो हमें पता है। और अगर मैं जीत भी जाऊँ ना ये शो ऑडियंस के बेसिस पे, बट फिर भी मैं मेरी नज़रों में तू विनर होगा हो जाए लाइफ में मेरी तरफ से। और मुझे पता है तेरी तरफ से भी भाईचारा कभी ख़त्म नहीं होने वाला। बेशक तू जीते मैं जीतूँ, ये समझ लियो ट्रॉफी अपनी कम्युनिटी। क्या